पिछले तकरीबन 15-16 साल से इस तकलीफ़ में मुब्तला था। जब भी पेन निकलती थी तो मैं जाके डॉक्टर को चेक करवा कर इंजेक्शन लगवा लिया करता था, पेन किलर लगाते हैं वो। 3-3 दिन मैं जागा हूँ इस तकलीफ़ की वजह से और रातों को रोया हूँ उठकर मैं। ये इतनी शदीद तकलीफ़ है। इसका कुछ डॉक्टर्स ने मशवरा ये दे दिया कि इसका तो ऑपरेट होगा, ऑपरेट के अलावा हल ही कोई नहीं। ये वेन है, मोहरों के दरमियान में आ गई है, ऐसा हो गया है, काफ़ी। तो प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है मेरी कि इसका ऑपरेट हल नहीं है, इसका हल है इस बीमारी का और 110% है। मैं आया हूँ तो मुझे पता चला इस चीज़ का।